अस्सलाम वालेकुम, माय नेम सलमान और आप देख रहे हैं हंटर गाय। आज जो है ना वो हम गन की थोड़ी जो है ना वो मेंटेनेंस करेंगे। मेंटेनेंस में जो है ना वो बैरल को साफ़ करेंगे, स्क्रू वगैरह टाइट करेंगे, उसके साथ गन को ऑयल लगाएंगे। काफ़ी दिन हो गए हैं नहीं किया, मैंने सोचा चले साथ वीडियो बना देते हैं। ये जी काफ़ी दिन हो गए थे, मैंने सोचा जी तो जो ना इसको टाइट कर दिए जाएँ तो ज़्यादा पीछे चले जाती है। हो गया ये पुराने माउंट थे, थोड़ी देरी काम की कहीं ज़्यादा टाइट हैं, कहीं ज़्यादा ढीले हो गए, इस तरह ये है। स्टॉप कर दूँगी। हाँ जी, उसके साथ ये जो है ना बैरल को भी साफ़ कर लेते हैं। ये नहीं कि जो है गोली वाली जो गन होती है उसको ज़रूरत होती है बैरल की, नहीं। धुआँ अभी भी निकल रहा है, अभी मैंने फायर किया, कार्बन अभी भी निकल रहा है उसके अंदर से। हाँ जी, कार्बन है। 50 और 60 शॉट्स हो गई, मैंने जो है ना साफ़ नहीं की। मुझे लग रहा था कि प्रॉब्लम हो रही है थोड़ी, इसलिए साफ़ कर रहा हूँ। इसको भी ऑयल साथ ऑयल लगा के जो है बाइक वाला। हाँ ओके हो गया। थोड़ा सा ऑयल लगा लें। थोड़ा नज़दीक आ गए। ठीक है, स्टॉप कर दीजिए। हाँ जी, ऑयल लगाने से जब गन की शो हो जाती है, उसके साथ जो है ये फॉग काफ़ी ज़्यादा होती है, जिसके साथ जो है ना गन को जो है ना रस्ट हो सकता है, जंग पड़ जाता है। गन तो मैंने महफूज जगह पर रखी होती है। जब सुबह सुबह लेता हूँ ना, सुबह उठ के गन को, तो ऊपर सारा जंग आया होता है, रस्ट होता है ऊपर, नमी की वजह से, क्योंकि नमी वाला मौसम है ये, इसलिए साबुन जो है ना साफ़ हो जाती है, बैल चैल होती है, साबुन वगैरह होते हैं तो। वीडियो अच्छे लगे लाइक कर दें, शेयर कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। फिर इंशाल्लाह अगली वीडियो आपके साथ मिलेंगे, आपके साथ। ओके, अल्लाह हाफिज़।